तो दोस्तों अगर आप ढूंढ रहे हैं अपने लिए एक परफेक्ट पर लो बजट के अंदर स्टूडियो रेफरेंस मॉनिटर, तो हियर एम आई एंड दिस वीडियो इज ओनली फॉर यू। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक इन साउंड एंड टेक। और आज बहुत दिन बाद आप सभी लोगों के लिए लाया हूं एक स्टूडियो कंटेंट के ऊपर वीडियो। तो आप आज इस वीडियो में देखेंगे JBL का नैनो K8 मॉनिटर्स, जो मैं पिछले 2 महीने से यूज़ कर रहा हूं। तो मैंने जब इस मॉनिटर को खरीदने के लिए सोचा तो ऐसा तो कोई वीडियो YouTube में नहीं मिला जिसके अंदर परफेक्टली इसका हर एक डिटेल्स दिया गया हो, साउंड टेस्ट दिया गया हो और जिसके बदौलत हम सुन के ये समझ सके कि भाई हम जो पैसे खर्च रहे हैं इसके अंदर हम लोगों को कितना बेहतरीन और कितना क्वालिटीफुल साउंड मॉनिटर्स मिल रहा है। तो फिर दोस्तों थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिए, चलिए डायरेक्टली इनका स्पेसिफिकेशंस और पैकेजिंग के ऊपर चले जाते हैं। तो फिर दोस्तों ज़्यादा बात करते ना हुए, ये है JBL नैनो K8 का फ्रंट व्यू। तो फ्रंट व्यू में आपको यहाँ पे ऊपर एक 25 mm का डोम HF ड्राइवर मिल जाता है और यहाँ आप देख सकते हैं पावर स्विच जहाँ पे JBL प्रोफेशनल का लोगो दिया है। इस तरह से आप जब इसको प्रेस ऑफ कर देंगे तो ऑफ हो जाएगा, ऑन करेंगे तो ऑन हो जाएगा। यहाँ पे VU मीटर जो दिया गया है +5 dB तक इंडिकेट करने के लिए इनके अंदर ही एक LED बल्ब दिया है, जो ये जब मॉनिटर ऑन रहता है तब ब्लिंक होते रहते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलता है एक 8 इंच का एक 203.2 mm का लो फ्रीक्वेंसी ड्राइवर और ठीक इनके नीचे आपको मिल जाता है वॉल्यूम कंट्रोल, जो है एक रिंग वॉल्यूम कंट्रोल। यहाँ पे 15 तक मार्क किया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे इस मॉनिटर पे जो एग्जॉस्ट है वो सामने की तरफ दिया गया है। इसका जो टोटल बैस वाला फीलिंग है, वैसे तो स्टूडियो रेफरेंस मॉनिटर काफ़ी हद तक फ्लैट होते हैं, फिर भी जितना आपको बैस का फील मिलना चाहिए, अगर आपके पास प्रॉपरली इंसुलेटेड घर ना भी हो तो भी आपको मिलेगा, क्योंकि ये है आपके सामने। सो दोस्तों ये है इसका बैक व्यू। तो सबसे पहले एक बात मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ पे 15 mm MDF वाला बोर्ड से इसका एनक्लोजर बनाया गया है और ये टोटल एक पावर्ड मॉनिटर है। तो इसके अंदर आपको मिलेगा क्लास AB का 100 वाट वाला एक एम्पलीफायर, जो अपना लो ड्राइवर और हाई फ्रीक्वेंसी ड्राइवर को ड्राइव करता है। यहाँ पे आपको 2 कंट्रोल्स मिल जाते हैं, लो फ्रीक्वेंसी और HF फ्रीक्वेंसी को ट्रिम करने के लिए। ज़्यादातर तो हम क्या करते हैं, फ्लैट साउंड रखते हैं, इसीलिए 0 dB पे ये सेट किया हुआ है। आप चाहो तो 2 dB तक इनको इंक्रीज भी कर सकते हो लो फ्रीक्वेंसी के लिए, और यहाँ पे +1 dB तक HF फ्रीक्वेंसी को आप बढ़ा भी सकते हो। और यहाँ पे आपको मिल जाता है इनपुट वाला सेक्शन। इनपुट में आपको बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड दोनों तरफ इनपुट दिया जाता है। बैलेंस्ड में आप चाहो तो XLR और चाहो तो आप यहाँ पे 6.35 mm का जैक यूज कर सकते हो, चाहो तो इसको अनबैलेंस्ड में RCA के साथ भी ड्राइव कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिलता है पावर कॉर्ड, जिसके अंदर आपको इनबिल्ट एक फ्यूज भी दिया जाता है और पावर कॉर्ड जो है इसके साथ आपको मिल जाएगा फ्री, जो बॉक्स कंटेंट में आता है। और दोस्तों यहाँ पे इसका वेट के ऊपर अगर बात किया जाए तो करीबन ये 12 किलो 100 ग्राम तक वेट में आ जाते हैं। और दोस्तों इसका अगर फ्रीक्वेंसी रेंज का बात किया जाए तो 36 हर्ट्ज से 20 हर्ट्ज तक ये अपना रिस्पॉन्स करता है और इसका मैक्सिमम SPL 1 मीटर पे 112 dB तक होता है। दोस्तों तो ये था JBL नैनो K8 का टोटल टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस। तो चलिए अब इसका थोड़ा साउंड टेस्ट देख लेते हैं और फिर काम करते वक्त मैं कितना कंफर्टेबली इन पे मिक्स करता हूं उसका थोड़ा डेमो भी आप लोगों को दे देता हूं। अपूर्व एक स्वप्न सम লাগতেছিল চোখে মামু, কি বিচিত্র শোভা তোমার, কি বিচিত্র সাজ। আমি মনে ভাবতেছিলেন হে কোন মহারাজ। আজি শুভক্ষণে রাত পোহালো ভেবেছিলেন, তবে আজ আমারে দাঁড়ে দাঁড়ে ফিরতে নাহি হবে। বাহির হতে নাহি হতে কাহার দেখা পেলেন পথে, চলিতে রথ ধনধান্য ছড়াবে দুই ধারে, মুঠা মুঠা
কাছে এসে। तो दोस्तों ये था आप लोगों के लिए JBL Nano K8 8 इंच प्रोफेशनल स्टूडियो रेफरेंस मॉनिटर का एक क्विक रिव्यू और साउंड टेस्ट, जिसके बाद गलत आप समझ ही सकते हैं कि ये काफ़ी हद तक अच्छा ही परफॉर्मेंस करते हैं और इनका साउंड क्वालिटी जो है वो भी काफ़ी हद तक एकदम लीनियर सा परफॉर्मेंस करते हैं। परफेक्ट तो नहीं है ये मैं बोल सकता हूँ। अगर आपको बजट स्टूडियो मॉनिटर लेना है, बजट के अंदर अच्छा लेना है, तभी आप इन पे जा सकते हो। अगर आपके पास अच्छा खासा बजट है तो आप KRK पे चले जाओ, आप यामाहा पे चले जाओ, प्रिजोनस पे चले जाओ। पर अगर आपके पास बजट थोड़ा सा टाइट है तो JBL आप यूज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली होम स्टूडियो के लिए काफ़ी हद से अच्छा ही है भाई साहब। और इसका प्राइस रेंज के ऊपर अगर बात किया जाए तो मुझे करीबन ये 2 पीस मिला के 23,500 रुपये के अंदर पड़ गया था अमेजोन से। आपको भी हो सकता है 24 से 25,000 रुपये के अंदर, कभी कभी ऑफर में 21-22 हज़ार रुपये के अंदर भी ये स्टूडियो मॉनिटर अमेजोन से अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप ऑफलाइन भी इनको परचेस करना चाहते हैं, कहीं पे मिल रहा है तो आप ले सकते हैं भाई साहब। इसका रिस्पॉन्स जो आपने देखे वही था इसका ओरिजिनल क्वालिटी। होम स्टूडियो के लिए अगर आप मिक्स करना चाहते हो तो गो विथ इट। तो फिर मिलते हैं नए किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।